Let's go. Let's go. Okay. Okay. लग तो खामोशी ही है। क्या फैसल भैया आपको वो शहनाज फौर बुला रही है, मिस्टर फैसल को लेके आओ। देखने में कैसी है? डायनासोर कैसे होते हैं? नहीं, मैंने कहा ये कैसी है? क्या दिखने में प्यारी है तो फिर सोचते हैं। और तो मैं कहता हूँ ऐसी एकदम मंदिर में स्टार्ट हो रही है। आवाज़ पता नहीं क्या रहा आपको, कैसे आवाज़ें मुक रही है। आवाज़ की क्या बात करो, वो तो तुम्हारी भी ऐसी है। गाड़ी आई है। आया मैं। हाँ जी, यही था। हाँ यही था। या और भी ये आया था ये लेने। ये आएगा वापस। आया तो हो सकता है यार। M4 रिवाइव वाला लेने के लिए आया था। M4 में जाते हैं। फोन नहीं मिल रही है ना? यहाँ पे कितना फायर हो रहा है? या ये मेरे फायर किधर हो रहा है? मेरे सामने एक यहाँ पे है। Marked a location. मैं भी उधर ही खड़ा हूँ लेकिन मुझे नजर नहीं आ रहा। सड़क के दूसरी साइड पे कि सड़क के मारे वाली साइड? औरों का नहीं पता। ये रे। अरे यार जो तुम देख रहे हो वही बता दो। एक लॉक है। Watch out. मुझे क्यों कोई नजर नहीं आ रहा? अल्लाह, अपनी आँखों का कराओ इलाज। मुझे कोई भी नहीं नजर आ रहा सच में।
हमारे अलावा उसको नजर नहीं आ रहा, पता नहीं क्या हुआ है। ये जुकाम किसको हुआ है? पता नहीं मुझे ये नंबर 1 और नंबर 2 क्या है? माइक से आ रही आवाज़ इस शीशे की। क्या डर भी साथ लग रहा है। आजा डायनासोर लेते हैं। गानी नहीं मिल रही है, M416 किधर है? भाई साहब एक दफा दिला दो। एक दफा दिला दो। डायनासोर वेट कर रहा है तुम्हारा। आप जाओ ना। एनिमी है इधर। वही तो कह रहा हूँ मैं कब से, मेरी बात मजाल है कोई बंदा सुन ले। इधर मेरी गन साइड पे एनिमी है, किधर हो तुम? वो मेरी गेम लैग है। किधर है? मैंने मार भी दिया। वो मेरी गेम भाई किधर खेल रहे हो, घूम रहे हो? इधर देखो इधर ये यहाँ पे मुझे किल कर देता फिर। और वो फिर आप कहीं जा रहा हूँ क्या? आ जाओ। वो फिर आप ही लैंड हुआ था ये। क्या है? 416 किधर है? हर वक्त मैं आता हूँ। मुझे M416 चाहिए। जाम ले लो मुझसे और M416 दे दो। उठा जाओ गिल्ली से। नहीं उठाया नहीं गया, वजन ही बहुत था। बड़े जालिम, नेट बड़ा सही है आपका, मेरी आंखों के सामने कर रहे हो लूट। बंदा मार नहीं, नेट को मेरे वाले को क्या पड़ा, पता नहीं क्या पोलियो आया पड़ा है क्या। क्या बात है, क्या बात है, क्या मारा है तुमने? है मैं कहता हूँ क्या मारा है तुमने ऐसे? अच्छा मारा। अब आ जाओ, इससे क्या कह रहे हो? आ जाओ यार। वो चाहिए, क्या नाम है उसका? वो नहीं होती जो क्या हुआ? मैगजीन, एक्सटेंडेड मैगजीन चाहिए और 5 का एमओ चाहिए। हर वक्त रोते हो। ओए मैं कब रोया हूँ? ये कोई मैं रो रहा हूँ? ये क्या जरूरत है रोने की? मारे होते हुए रोने के लिए तुम क्यों? ये बैग क्यों फुल हो गया है? इसमें चीजें तो हैं कोई नहीं इतनी। बैग फुल हुआ पड़ा है। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। आ गया मैं आ गया मैं कहता हूँ मैं आ गया।
टेंशन नहीं लेनी। इधर फायर हुआ, मैं वही इस पे कैसे बैठते हैं? इधर फायर हुआ, मैं वही देखने के लिए आया हूँ कहाँ से वो फायर की तोड़ी जा रही है। अल्लाह ये क्या है? यार ये क्या कर रहा है? गुस्से में आ गया, ले जाओ आगे इसको। ये क्या करता है? वो चल ही नहीं रहा। हाँ तो उसे बीच चल में जा। फंसा ये भागता कैसे है? फंसा तो दिया था बेचारे को। ये भागता कैसे है? भागता नहीं है। बटन बुटन दबाओ। पोलिया होगा मुझे लगता है इससे भी। ये मुझे लगता है इससे भी पोलिया होगा। ये कौन कर रहा है इधर? ये फायर कौन कर रहा है? ये यहाँ पे फायर हुआ। ये बंदा घर के कुत्ता गेम बहुत लैग है। क्या कहूँ मार क्यों पा रहे हैं? Attack the mark. वो पड़ रही है यार। मुझे यार तो तुम वहाँ पे सोने के लिए बैठे हुए हो। ओ नहीं लग रहे फायर उसे। वो जब फायर मारता वो कभी नीचे घुस जाते हैं, कभी पता नहीं क्या। ओ जी यहाँ पे भी घूम रहे हैं। बेहतरीन काम हो रहा निकलना यहाँ से। ओ यार ये क्या है? छोटी छोटी जगहों पे अड़ जाता है। ओए ये पागल ये किसी जगह वगैरह पे रुक जाते हैं। रुक जाओ यहीं पर, मैं कहता हूँ। हेलो इनके साथ इधर ही रुक तो गया हूँ। इनके साथ ना कोई झगड़े झुगड़े भाई सारे को बिल्कुल वेले हो तो। अरे जैसे नायक नहीं देखा होगा, बड़े फर्क प्लेयर हो। वो देखो कुछ सीखो उनसे। ड्राइविंग पे मुझे बिठा देते हो, ये किल नहीं हो रहे होते तो। Marked a location. हाँ कौन सा वाली गन चाहिए बताओ। तो मैं ही मंगवा सकता हूँ, मेरे पास 46 है।
ये आंखों से पानी बताओ कौन सी Marked a मंजिल है? location. Marked a location. बहुत पैसे हैं, बहुत पैसे हैं। Marked a इतने पैसे location. हैं कि कुछ भी मंगा सकते हैं। जो तुम्हारा दिल करे मंगाओ, मजे करो। मौज करो, मौज। यार फैजल भाई जरा एक और रुपए देना। अरे क्या बातें करते हो, पैसे मांगते हो, शर्म तो नहीं आती तुम्हें? इतने नहीं चाहिए थे, चलो मैंने अपना ना, चलो खैर है, माफ नहीं करो। लगता है मुझे तुमने क्या करना है। मैगजीन मंगवानी थी, मंगवा एक बार वो यार मैं वही काम करना होगा तुम्हें। वो मैगजीन नहीं मेरे पास। हाँ मैगजीन कहाँ गई? अरे यार जो क्या कर रहे हो, मैच खत्म हो जाना है, तुमने इधर ही बैठे रहा। अरे मैगजीन, अरे मेरी मैगजीन। अरे मैगजीन, मैगजीन ले लो, इतने पैसे हैं, क्या मैगजीन का रोना रो रहे हो? हाँ ये इधर इधर पड़ी है। एक I और got पड़ी है। supplies. क्या कर रहे हो? सिंपल सी बात, चलो Awesome. कोई हाल नहीं है। बिल्ला वजह आप पहले मैगजीन मैगजीन कर रहे थे और बोर्ड देखते ही उसे नहीं छोड़ना। वो दिल का रहा था। बड़ी चीज है वैसे तो। मैंने कहा चलो तो थोड़ी बहुत उसे थप्पड़ थप्पड़ मार लूँ, उसके पेटे के पूछा दिल कर पड़ता था। मुझे तो पता चल गया बहुत चीज हो तुम। आओ आ जाओ। चलिए स्नाइपर वाली है। देखो ये ऊपरी है। ये ऑन पड़ी थी, उठा लो उठा लो, आ जाओ। और पीछे जीप खड़ी है। जीप ले लेते हैं।
यहाँ पे शायद हो बंदे है पड़े, देखा है बग्गी खड़ी है। बग्गी ये मेरा शक सही है, इस साइड पे पेटियां भी है। पे पड़े हैं और ड्रॉप है। पीछे इसके वो घूम रहे हैं, Marked a location. डायनासोर के। और डायनासोर बड़े बड़े और आगे बंदे हैं। स्नैपिंग अच्छी हो गई मेरी। बहुत तो कम किल तो ड्रॉप लगता है ऊपर की बंदा चला जाता है। इतनी खामोशी एक बंदा है। Chicken dinner. Oh yeah. Victory belongs to us.